आज की रेसिपी कच्ची हल्दी और अदरक से बनी लड्डू जिसमें एंटीऑक्सीडेंट और बायोएक्टिव पाया जाता है। और ये लड्डू हेल्दी भी होते हैं, साथ ही साथ हेल्दी के साथ साथ ये रात में या चाहे दिन में आप एक लड्डू खाएं जो सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं। और डेली खाने से हेल्दी भी अच्छा रहता है। सर्दियों में ये लड्डू बहुत अच्छा होता है क्योंकि हमारे जो भी चोट वोट लगते हैं ये बहुत रिकवर करने में हेल्प करता है। तो नमस्ते दोस्तों, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं कच्ची हल्दी और अदरक से ये लड्डू जो बहुत अच्छा लगता है। तो कच्ची हल्दी और अदरक को हमने लेकर धुल कर इसको हमने ब्लेंड करना है। सबसे पहले हम साइड में जो है पैन में हम इसमें डाल लेंगे नारियल, काजू, बादाम डाल के अच्छे से रोस्ट कर देंगे। घी में ही हमें इसे भूनना है और लो फ्लेम पर भूनना है, नहीं तो जल जाएंगे। इसको ब्लेंड भी करना है, साथ में मैं बताऊंगी आगे की प्रोसेस। तो बस आप देखते रहिए एंड तक। अब हमने ले लिया है घी फिर से, उसमें हम डाल रहे हैं 1 स्पून जो है बेसन। इसको अच्छे से भून लेंगे ताकि कच्चापन दूर हो जाए। अब इन्हें भी हम साइड में रख लेते हैं। अब हम चलते अपने कच्ची हल्दी को जो है पीस लेते हैं, अदरक को भी साथ में। तो 2 कप पानी हम इसमें डालेंगे ताकि एक अच्छा सा पेस्ट तैयार हो जाए, फाइन पेस्ट। ये देखिए अच्छे से पेस्ट रेडी हो गया है। अब हम चलते हैं अपना बनाते हैं प्रोसेस आगे का। हमने पैन में जो है घी डाल लिया, हल्दी का पेस्ट डाल देते हैं और इसको लो फ्लेम पर ही पकाना है क्योंकि ज़्यादा तेज़ फ्लेम पर रहेगा, हाई फ्लेम पर तो कच्चे रह जाएंगे। इसी वजह से हमें धीरे धीरे ही पकाने हैं और ये जल्दी से पक जाएंगे, टाइम भी नहीं लगता है। तो बहुत अच्छे से बनाइएगा लो फ्लेम पर। तो ये देखिए धीरे धीरे कलर भी चेंज होते गए। अब इसमें हम डाल लेंगे बेसन। भुने हुए बेसन को डाल के हमने इसे अच्छे से चला लेना है। ये एक अच्छा टेस्ट लाता है बेसन, इसीलिए मैंने इसमें बेसन का यूज किया है। अब ये जो मैंने मेवे जो है पीस लेना है, इसको भी इसका पाउडर अच्छे से बना लिया है। अब इसको भी मैं डाल दूँगी। डालने के बाद इसको भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे 1 स्पून घी, जो कि बहुत अच्छा पेस्ट में जो है चमक लाता है और हेल्दी भी बनाता है घी भी। तो हमने इसमें घी ज़्यादा ऐड किया है क्योंकि इसमें टेस्ट भी आ जाते हैं और हेल्दी भी रहता है हमारे लिए घी। और मैंने घर का ही बना घी लिया है, आप चाहे तो बाहर का भी ले सकते हैं, मैंने घर का ही लिया है। तो बस हमारी ये हलवा देखिए धीरे धीरे लड्डू का पेस्ट तैयार हो रहा है। अब ये जब पक जाएंगे अच्छे से सब, तो इसमें हम डालेंगे जैगरी पाउडर। 2 कप जो है हम इसमें डालेंगे जैगरी पाउडर। ये देखो, अब इसमें हमें पानी या दूध का कोई भी चीज़ ऐड नहीं करना है। ये ऐसे ही अच्छे से जो है पिघल जाएंगे हमारी ये जैगरी पाउडर। अच्छे से मिक्स करते करते ये देखिए अच्छा सा जो है मिक्स हो जाएगा। और साथ ही ये देखिए पानी भी छोड़ता है। डरिएगा नहीं क्योंकि ये जला नहीं है, ये जैगरी का ही कलर है जो बहुत अच्छा लगता है। बस इसको हमें लो फ्लेम पे पकाते रहना है ऐसे ही। जब लो फ्लेम पर अच्छे से पक जाए तो हमें इसमें डाल देना है तिल। मैंने सफ़ेद तिल यूज किया है, बहुत अच्छा लगता है इसका टेस्ट। जब माउथ में जो इसका कट होती है ना, बहुत कच्चापन आता है, बहुत टेस्टी अच्छा लगता है। तो बस इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स होने के बाद हम इसमें कुछ और भी ऐड कर रहे हैं जो कि आप पहले भी देख लिए थे। ये जो हमने जो है नारियल का पाउडर जो बना रहे थे, तो इसमें थोड़ा सा मैंने रख लिया था। ये भी बहुत अच्छा लाता है, जब माउथ में जब जाता है, कट होता है, खाओ तो अच्छा लगता है। तो बस ये हमारा अच्छे से रेडी हो गया है। पकते पकते ये हमारा रेडी हो गया। गैस ऑफ कर देते, इसको ठंडा होने देंगे थोड़ी देर के लिए। तो मैंने लगभग 10 मिनट ही रखा था, ये ठंडा हो गया था आसानी से। अब ठंडा होने के बाद इसे हम क्या करेंगे, लड्डू बनाएंगे। लड्डू बनाते बनाते मैं एक बात और बताती हूँ कि ये बहुत अच्छा हेल्दी होता है। इसमें जो है वज़न कंट्रोल भी करता है, जो कैंसर से, हार्ट डिसीज़ से, इन सभी को जो है रिकवर होने में बहुत हेल्दी रहता है ये लड्डू। तो इसे रोज़ डेली आप सर्दियों में ज़रूर खाएं। एक खाएंगे बहुत अच्छा रहेगा। इसको मैंने लड्डू बना के कॉर्नफ्लोर में थोड़ा सा पाउडर लगा के इसको चिकनापन दूर कर दिया ताकि चिपके ना कंटेनर में, इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर लगाया था। बस हमारे ये लड्डू अच्छे से रेडी हो गया है। गाइड्स, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी? अगर लगी हो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट में ज़रूर लिखिएगा आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। थैंक यू।